फैक्ट नंबर 1, बिच्छू एक ऐसा जीव है जो अपने बच्चे को जन्म देने के बाद मर जाता है। फैक्ट नंबर 2, दुनिया में सबसे अधिक फुर्तीला स्तनधारी जानवर चीता को माना जाता है, जिसकी 2 प्रजातियां हैं। फैक्ट नंबर 3, शेर जंगल में 10 से 14 वर्ष तक जीवित रहते हैं, जबकि वे कैद में 20 वर्ष से भी अधिक जीवित रह सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, सूअर ही एक जानवर है जो आसमान की ओर गर्दन उठाकर नहीं देख सकता है। यदि वह जमीन पर लेटकर भी आसमान या सूर्य को देखने की कोशिश करे तो उसकी गर्दन की मांसपेशियों की वजह से वह नहीं देख पाएगा। फैक्ट नंबर 5, ब्लू व्हेल यह धरती की सबसे बड़ी जानवर है। इसके दिल का आकार एक कार जितना बड़ा होता है। इसकी जीभ का वजन भी एक हाथी जितना होता है।